Hello dear students, welcome back to our study and our today's topic is scope of management. मैनेजमेंट का जो स्कोप है प्रेजेंट टाइम में बहुत ज़्यादा ब्रॉड है. कोई भी एरियाज हो, चाहे वो बिजनेस हो या अदर हो, हर जगह जो मैनेजमेंट प्रोसेस है ये अप्लाइड होती है. हेनरी फ्यूल जो हमारे मैनेजरियल थिंकर्स थे उन्होंने भी कहा कि मैनेजमेंट एक ऐसी प्रोसेस है जो कॉमर्स, ट्रेड, ठीक है, इसके अलावा रिलीजन, पॉलिटिकल, हर जगह कहीं भी चले जाइए आप, इक्वली एप्लीकेबल होने वाली प्रोसेस होती है. यानी मैनेजमेंट एक ऐसी प्रोसेस है जो हर जगह अप्लाइड होती है. ठीक है. स्कोप, मैनेजमेंट का जो स्कोप है इसे 2 पार्ट्स में मेनली डिवाइड किया गया है. फर्स्ट है फंक्शनल एरियाज ऑफ मैनेजमेंट एंड सेकंड इज नॉन बिजनेस एरियाज ऑफ मैनेजमेंट. ठीक है. हमारी स्टडी के अगर उससे देखें हम व्यू से, तो जो हमारे कोर्स में फंक्शनल एरियाज ऑफ मैनेजमेंट है और उसी को हम रीड करेंगे. तो फंक्शनल एरियाज ऑफ मैनेजमेंट जो है उसको भी 3 पार्ट्स में डिवाइड किया गया है as you see on the board. First is functional areas of business management, second is functional areas of non business management, and third is innovative functional areas of management. ठीक है. Let's start with functional areas of business management. ठीक है. देखो बच्चों, सबसे पहले तो हम ये देखेंगे कि फंक्शन एरियाज क्या होता है. फंक्शनल एरियाज वो होता है जिसमें किसी भी एक ऑर्गेनाइजेशन में जो वर्क है मैनेजमेंट का, वो प्रोफेशनल मैनेजर्स जो होते हैं ना, प्रोफेशनल, उनके द्वारा संपन्न किया जाता है, मतलब उनके द्वारा डायरेक्ट किया जाता है. ठीक है. तो लेट्स स्टार्ट फंक्शनल एरियाज ऑफ मैनेजमेंट. इसको भी पॉइंट्स में डिवाइडेड है. फंक्शनल एरियाज क्या क्या है मैनेजमेंट के. ठीक है. तो फर्स्ट इज प्रोडक्शन मैनेजमेंट. प्रोडक्शन मैनेजमेंट के अंडर में क्या क्या होता है. प्रोडक्शन, किसी भी मटेरियल का प्रोडक्शन, प्लानिंग, वैरायटी कंट्रोल एक्सेट्रा, ये सब वर्क जो है ना ये प्रोडक्शन मैनेजमेंट के अंडर में होते हैं. सेकेंड इज मटेरियल मैनेजमेंट. मटेरियल मैनेजमेंट के अंडर में क्या क्या होता है. प्रोसेस ऑफ परचेज की प्रोसेस, स्टोरिंग ऑफ मटेरियल, ठीक है, लिफ्टिंग, होर्डिंग, स्टॉक कंट्रोल एक्सेट्रा, ये सारी जो है वर्क, ये सारे मटेरियल मैनेजमेंट के अंडर में होते हैं. नेक्स्ट इज अकाउंटिंग मैनेजमेंट. अकाउंटेंसी मैनेजमेंट में क्या क्या होता है. कीपिंग अकाउंट्स को कीप कर रखना, कॉस्ट अकाउंटिंग बनाना, ठीक है, प्रिपेयरिंग कॉस्ट अकाउंटिंग, रिसीविंग पेमेंट्स को रिसीव करना, ऑब्टेनिंग कैश, अकाउंट्स ऑफ असेट्स एक्सेट्रा, ये सारे वर्क जो है ये अकाउंटेंसी मैनेजमेंट के अंडर में जो है फुलफिल किए जाते हैं, या फिर हम कहते हैं पूरा किए जाते हैं. नेक्स्ट इज मार्केटिंग मैनेजमेंट. मार्केटिंग मैनेजमेंट के अंडर में सेल ऑफ गुड्स का सेल्स प्रमोशन, मार्केट रिसर्च एक्सेट्रा, ये सारे वर्क जो है ये मार्केटिंग मैनेजमेंट के अंडर में किए जाते हैं. फिफ्थ इज सर्विस क्लास मैनेजमेंट. सर्विस क्लास मैनेजमेंट में क्या क्या किया जाता है. रिक्रूटमेंट, ठीक है, यानी कि एम्प्लॉयज़ की जो भर्ती करते हैं, ठीक है, उनको जो है एडमिशन करते हैं उनका. सिलेक्शन, ट्रेनिंग, वर्क इवेल्यूशन, ठीक है, वर्क को इवेल्यूट करना कि ये वर्क सही से हुआ है, नहीं हुआ है, इफेक्टिवली हुआ है या एफिशिएंटली हुआ है, या दोनों तरह से हुआ है या नहीं हुआ है. एलिजिबिलिटी असेसमेंट करते हैं किस कर्मचारी में, किस एम्प्लॉयज़ में किस तरह की एलिजिबिलिटी है. ठीक है. लेबर वेलफेयर, ठीक है, सोशल सिक्योरिटी, प्रिवेंशन ऑफ एक्सीडेंट्स का प्रिवेंशन करना, इम्प्रूविंग वर्किंग कंडीशन को इम्प्रूव करना, डिस्पोजल ऑफ डिस्प्यूट्स जो हो जाती हैं किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में, उनको जो है उनका सॉल्यूशन करना. ठीक है. नेक्स्ट पॉइंट इज ऑफिशियल मैनेजमेंट क्या कौन कौन से वर्क करता है, इसके अंडर में कौन कौन से वर्क किए जाते हैं. लेटर कॉरेस्पॉन्डेंस, ठीक है, एक जगह से दूसरी जगह पर लेटर का कॉरेस्पॉन्डेंस करना, रिसिप्ट्स ऑफ इंफॉर्मेशन की रिसिप्ट्स लेना, एंड इट्स डिस्पैच, यानी ये डिस्पैच हुआ या नहीं हुआ या कब हुआ. ठीक है. मेकिंग अ कॉन्टैक्ट लाइन, एक कॉन्टैक्ट लाइन बनाना. किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में मैनेजर्स हैं और एम्प्लॉयज़ जो हैं उनके बीच में एक कॉन्टैक्ट लाइन बनाना, जिससे कि वो आपस में जो है अपने आइडियाज़ का जो है एक तरह से हम आपस में एक दूसरे को दे सकें और ले सकें जो भी आइडियाज़ वगैरह उनके माइंड में आते हैं. तो ये ऑफिस मैनेजमेंट कौन कौन से वर्क करता है अपने अंडर में. लेटर कॉरेस्पॉन्डेंस, रिसिप्ट ऑफ इंफॉर्मेशन एंड इट्स डिस्पैच,
मेकिंग अ कॉन्टैक्ट लाइन, ठीक है, विद इन द जो भी कंपनीज के एम्प्लॉयज हैं या फिर मैनेजर्स हैं उन सबके बीच में। सेवंथ इज ट्रांसपोर्टेशन मैनेजमेंट। ट्रांसपोर्टेशन मैनेजमेंट क्या करता है? प्रोवाइड सेफ ट्रांसपोर्टेशन ऑफ गुड्स एंड इंडिविजुअल्स फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर प्लेस। इट मीन्स ये मैनेजमेंट का जो है डिपार्टमेंट, ये क्या कौन सा वर्क करता है? किसी भी गुड्स या इंडिविजुअल्स का सेफ तरीके से किसी स्थान पर जो है ट्रांसफर करना, ठीक है, प्रोवाइड सेफ ट्रांसपोर्टेशन। नेक्स्ट इज मतलब ये जो डिपार्टमेंट होता है ये कोशिश करता है कि लॉस जो है कम से कम हो या फिर ना हो और उनका सेफली ट्रांसपोर्टेशन हो जाए। नेक्स्ट इज एक्सपोर्ट एंड इंपोर्ट मैनेजमेंट। ये एक्सपोर्ट और इंपोर्ट मैनेजमेंट वाला डिपार्टमेंट क्या करता है? एक्सपोर्ट और इंपोर्ट से रिलेटेड जो भी टास्क होते हैं उनको जो है अपने अंडर में करता है। नाइन्थ इज रिसर्च एंड डेवलपमेंट मैनेजमेंट। रिसर्च एंड डेवलपमेंट मैनेजमेंट जो डिपार्टमेंट है ये क्या करता है? डेवलपमेंट, एक्सपेंशन, इनोवेशन एक्सेट्रा ऑफ टेक्नोलॉजी। इट मीन्स जो टेक्नोलॉजी आई है, न्यू कोई टेक्नोलॉजी आई है या फिर किसी भी वर्क करने को कोई टेक्नोलॉजी जो है एक तरह से प्रोड्यूस करनी है तो उसका डेवलपमेंट करता है, एक्सपेंशन करता है और इनोवेशन एक्सेट्रा करता है। नेक्स्ट इज फाइनेंशियल मैनेजमेंट। ये वाला डिपार्टमेंट जो है ये नीड ऑफ कैपिटल की कितनी नीड है किसी भी बिजनेस को रन करने के लिए। सोर्सेज ऑफ फाइनेंशियल मैनेजमेंट के सोर्स क्या क्या हैं, ठीक है, किस कहाँ से हमें जो है फाइनेंस जो है रिसीव हो रहा है और कहाँ वो जा रहा है, ठीक है, ये सब रिवेन्यूज वगैरह का जो है वो देखता है। ऑब्टेनिंग द कैपिटल को ऑब्टेन करना एंड मेकिंग इट्स बेस्ट पॉसिबल यूज, और इसका बेस्ट से बेस्ट पॉसिबल जितना यूज हो सकता है उसका बेस्ट उसको जो है बनाना, ठीक है। तो ये जो सारे डिपार्टमेंट्स आते हैं जो हमने रीड किए ये फंक्शनल एरियाज ऑफ बिजनेस मैनेजमेंट के अंडर में आते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है फंक्शनल एरियाज ऑफ नॉन बिजनेस मैनेजमेंट। नॉन बिजनेस मैनेजमेंट के लिए क्या क्या फंक्शनल एरियाज होते हैं उनको इस टॉपिक में रीड करेंगे। सिर्फ बिजनेस ही नहीं बल्कि बहुत सारे जो अदर ऑर्गेनाइजेशंस है उसमें भी जो है मैनेजमेंट की ज़रूरत होती है, तो वहाँ भी मैनेजमेंट की ज़रूरत होती है। देखिए फर्स्ट इज मैनेजिंग पब्लिक यूटिलिटी सर्विस। पब्लिक यूटिलिटी सर्विस को मैनेज करना, जिसमें इस मैनेजमेंट में इस जो मैनेजमेंट का डिपार्टमेंट होता है इसमें क्या क्या इंक्लूड्स होता है? वाटर, ठीक है, वाटर, इलेक्ट्रिसिटी, गैस, ट्रांसपोर्टेशन, कम्युनिकेशन, मेडिकल एक्सेट्रा सर्विसेज। ये सारी सर्विसेज जो हैं इस मैनेजमेंट के डिपार्टमेंट में इंक्लूड होती हैं मैनेजिंग पब्लिक यूटिलिटी सर्विसेज में। नेक्स्ट इज मैनेजमेंट ऑफ टेक्नोलॉजी। मैनेजमेंट की इस ब्रांच में क्या क्या इंक्लूड्स होता है? ग्रोथ एंड डेवलपमेंट ऑफ सर्विस एंड एक्टिविटीज, ठीक है, द प्रमोट नॉलेज एंड साइंस। टेक्नोलॉजी का मैनेजमेंट करना यानी जो टेक्नोलॉजी आ रही है उनको ग्रोथ करना, डेवलपमेंट करना उनका, और एक्टिविटीज़ दैट प्रमोट नॉलेज एंड साइंस, और उन एक्टिविटीज़ को इंक्लूड्स करना जो कि साइंस और नॉलेज को प्रमोट्स करती हैं। नेक्स्ट इज मैनेजमेंट ऑफ डिफेंस। इस मैनेजमेंट की इस ब्रांच में जो है क्या क्या इंक्लूड होता है? एस्टेब्लिशमेंट, ऑपरेशन एंड कंट्रोल ऑफ मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशन। मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशन के जो भी वर्क होते हैं उनको एस्टेब्लिश करना, ठीक है, ऑपरेशन करना और कंट्रोल करना, ठीक है। अगर मिलिट्री नहीं होगी तो हमारा जो देश है वो जो भी एक्सटर्नल अटैक्स होते हैं उनसे जो है सेफ नहीं रह पाएगा, तो इसके लिए ये ज़रूरी है कि मैनेजमेंट का डिफेंस का मैनेजमेंट किया जाए। नेक्स्ट इज मैनेजिंग एनवायरनमेंट। मैनेजिंग एनवायरनमेंट का जो मैनेजमेंट करना भी बहुत ज़रूरी होता है, ठीक है। इस मैनेजमेंट की इस ब्रांच के द्वारा जो है हमारे जो भी एरियाज़ है उसको पॉल्यूशन फ्री रखा जाता है, ठीक है। और जैसे भी अभी हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने स्वच्छ भारत की जो है मुहिम चला रखी है, अभियान चला रखा है, इसका उद्देश्य क्या है कि जो फॉरेनर्स हैं उनको हमारे देश में आने के लिए अट्रैक्ट किया जाए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा विदेशी मुद्रा हमें जो है प्राप्त हो सके, और दूसरा जो है हमारे भी जो वैल्यूज़ है, स्टैंडर्ड वैल्यूज़ हैं, उनको जो है इंक्रीज करना, ठीक है। तो मैनेजमेंट की इस डिपार्टमेंट में प्रोटेक्टिंग द एनवायरनमेंट फ्रॉम बीइंग पॉल्यूटेड होने से जो एनवायरनमेंट है उसको प्रोटेक्ट करना इसमें जो है इंक्लूड्स होता है। फिफ्थ इज मैनेजमेंट ऑफ एजुकेशन। एजुकेशन का मैनेजमेंट करना बहुत ज़रूरी है। अगर एजुकेशन का मैनेजमेंट टाइम पे नहीं होगा तो टाइम पे जो है हमारे एग्जाम्स नहीं होंगे, रिजल्ट्स नहीं आएगा टाइम पे, ठीक है। NCERT, CBSE या RBSE जिसके भी द्वारा किया जाता है, तो मैनेजमेंट का एजुकेशन का मैनेजमेंट होना बहुत ज़रूरी है। देखिए मैनेजमेंट की इस ब्रांच में क्या क्या इंक्लूड्स होता है? डेवलपमेंट, एक्सपेंशन एंड ऑपरेशन ऑफ टीचर,
टीचिंग ट्रेनिंग फैसिलिटीज़, टीचिंग ट्रेनिंग की जो भी फैसिलिटीज़ हैं या जो भी एजुकेशन की फैसिलिटीज़ हैं उनका डेवलपमेंट होना, एक्सपेंशन होना और ऑपरेशन होना, ठीक है। नेक्स्ट इज मैनेजमेंट ऑफ जस्टिस, जस्टिस का मैनेजमेंट होना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो बहुत ज़्यादा जो है क्राइम बढ़ जाएंगे। जो हमारा लॉ है, ठीक है, उसको उसके अकॉर्डिंग हर पर्सन चले, उसको फॉलो करे, तो इसके लिए जस्टिस का मैनेजमेंट होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। नहीं तो जो क्राइम्स वगैरह हैं वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाएंगे। तो इस मैनेजमेंट की इस ब्रांच में क्या क्या इंक्लूड्स होता है? इंटरप्रिटेशन ऑफ लॉज, इंटरप्रिटेशन ऑफ लॉज इट मीन्स एक्सप्लेनेशन ऑफ लॉज, हियरिंग ऑफ क्राइम्स, क्राइम्स को हियर करना, एंड इट्स जस्टिस, और इसको जस्टिस करना, इसको जो है न्याय प्रोवाइड करना, ठीक है। तो ये जो थे ये फंक्शनल एरियाज ऑफ नॉन बिजनेस मैनेजमेंट थे। हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है न्यू फंक्शन एरियाज ऑफ मैनेजमेंट। इट मीन्स इसको हम इनोवेटिव एरियाज ऑफ मैनेजमेंट भी कह सकते हैं। इस मैनेजमेंट के एरिया में वो डिपार्टमेंट आते हैं जो बहुत पहले नहीं थे, बस अभी थोड़े ही टाइम में जो है इनोवेटिव हुए हैं, ठीक है। यानी न्यू फंक्शनल एरियाज इसमें जो है मैनेजमेंट के अंदर इंक्लूड होते हैं। तो इसमें जो है हम देखते हैं, फर्स्ट पॉइंट इज एप्रोप्रिएशन ऑफ पोर्टफोलियो मैनेजमेंट। इट मीन्स जब कोई इन्वेस्टर किसी भी जगह इन्वेस्ट करता है, किसी भी बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन में अपनी कैपिटल को इन्वेस्ट करता है, तो वो हमेशा ये चाहता है कि उसकी कैपिटल इंक्रीज हो या फिर उसे जो है रिवेन्यूज के रूप में प्रीमियम मिले, इंटरेस्ट मिले, डिविडेंड मिले या कुछ भी मिले। मतलब वो हमेशा ये चाहता है कि जहाँ पे वो इन्वेस्ट कर रहा है उसकी जो है पूंजी में ग्रोथ हो। इन्वेस्टमेंट का मतलब जैसे कोई व्यक्ति है, जैसे मैं हूँ, अपने लिए घर खरीदती हूँ रहने के लिए, तो वो इन्वेस्टमेंट नहीं कहलाएगा। इन्वेस्टमेंट कहलाएगा जब मैं मतलब किसी चीज़ में और पैसा कमाने की वजह से उसमें पैसे लगाती हूँ। मतलब मैं कोई बिल्डिंग खरीदती हूँ और उसमें मैं एक बिजनेस चलाती हूँ जहाँ पे गुड्स और सर्विसेज का प्रोडक्शन किया जाता है या फिर परचेज किया जाता है, सेल्स किया जाता है, कुछ भी किया जाता है, ठीक है। यानी कॉमर्स से रिलेटेड एक्टिविटी की जाती है, तो वो उस जगह पे पैसा लगाना जो है इन्वेस्टमेंट कहलाता है, ठीक है। तो एप्रोप्रिएशन यानी तो इन्वेस्टमेंट जो हमारे हैं उनका मैनेजमेंट करना बहुत ज़रूरी होता है, ताकि सही जगह सही जितना पैसा लगाना है उतना लगाया जा सके। सेकेंड इज पब्लिक एंटरप्राइजेज मैनेजमेंट। इट मीन्स पब्लिक एंटरप्राइजेज का मैनेजमेंट करना, जो भी पब्लिकली जो एंटरप्राइजेज हैं उनका मैनेजमेंट करना। थर्ड इज एक्सपोर्ट एंड इम्पोर्ट मैनेजमेंट करना, एक्सपोर्ट और इम्पोर्ट जो भी चीज़ें हो रही हैं उनका मैनेजमेंट करना। फोर्थ इज एंटरप्रेन्योरशिप मैनेजमेंट। यानी कोई भी पर्सन है जो बिजनेस करना चाहता है या एंटरप्रेन्योरशिप करना चाहता है, उसका मैनेजमेंट करना बहुत ज़रूरी होता है, ताकि जो वो लॉज हैं और लीगल फॉर्मेलिटीज़ हैं उनको पूरा करे, उनको फुलफिल करे, उसके बाद वो बिजनेस या जो भी स्टार्ट करना चाहता है उसको स्टार्ट करें। फिफ्थ इज स्मॉल बिजनेस मैनेजमेंट। स्मॉल बिजनेस मैनेजमेंट करना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि अभी भी रूरल एरियाज जो है वहाँ स्मॉल बिजनेस मैनेजमेंट ही चल रहा है, राइट। तो इसलिए ये बहुत ज़रूरी है कि उन बिज़नेस का भी मैनेजमेंट किया जाए। रिटेल बिजनेस मैनेजमेंट, ठीक है, रिटेलर होलसेलर जो होते हैं हमारे उनके बिजनेस का मैनेजमेंट करना। सेवंथ इज फार्म मैनेजमेंट। फार्म मैनेजमेंट आप जानते हैं, जैसे पोल्ट्री फार्म वगैरह होती हैं उनका मैनेजमेंट करना। रिस्क एंड सिक्योरिटी मैनेजमेंट, रिस्क और सिक्योरिटी का मैनेजमेंट करना, क्योंकि हर बिजनेस में रिस्क का जो एलिमेंट होता है ना वो इन्वॉल्व होता है, उसे एलिमिनेट नहीं किया जा सकता, उसे हटा नहीं सकते हम लोग, लेकिन उसे कम कर सकते हैं, ठीक है। अगर हम जो है अपने इस तरह से एफर्ट्स करें कि रिस्क जो है उसको मिनिमाइज कर सकें, ठीक है, एलिमिनेट तो कर ही नहीं सकते हैं। नाइन्थ इज मार्केटिंग रिसर्च मैनेजमेंट। मार्केटिंग रिसर्च मैनेजमेंट करना बहुत ज़रूरी होता है किसी भी बिजनेस एंटिटी के लिए, क्योंकि जब कोई न्यू प्रोडक्ट्स मार्केट में आता है या फिर पहले से कोई प्रोडक्ट है और अगर मार्केट रिसर्च जारी है उसके बारे में कि मार्केट में इस चीज़ की डिमांड कैसी है, नहीं है, या कितनी बढ़ सकती है, किस तरह से इंक्रीज हो सकती है, इसकी सेल्स कैसे बढ़ सकती है, तो ये सब जानने के लिए मार्केट रिसर्च करना बहुत ज़रूरी होता है। 10th इज चेंज मैनेजमेंट। चेंज मैनेजमेंट करना बहुत ज़रूरी होता है कि कोई भी चीज़ है उसको अगर कस्टमर्स पसंद कर रहे हैं, लाइक कर रहे हैं, तो किस वजह से लाइक कर रहे हैं, कोई चीज़ जो है सेल नहीं हो रही है तो उसमें क्या चेंज करना चाहिए, या फिर कोई प्रोडक्ट जो अब हम प्रोड्यूस कर रहे हैं उसकी कॉस्ट बहुत ज़्यादा हाई आ रही है, तो हम ऐसा क्या चेंज करें हमारे प्रोसेस में कि उसकी कॉस्ट को मिनिमम किया जा सके, ठीक है, या फिर उसको ज़्यादा से ज़्यादा उसकी क्वालिटी जो है उसको इंक्रीज़ किया जा सके। तो चेंज मैनेजमेंट करना बहुत ज़रूरी होता है। 11
7th इज कन्फ्लिक्ट मैनेजमेंट। कन्फ्लिक्ट मैनेजमेंट को जो है हम स्ट्रेस मैनेजमेंट भी कह सकते हैं। जितना ज़्यादा कहीं भी चले जाइए, आप किसी भी एरिया में चले जाइए, जितनी ज़्यादा इनकम इंक्रीज होगी उतना ज़्यादा स्ट्रेस बढ़ जाता है, ठीक है। एम्प्लॉयज़ पर स्ट्रेस बढ़ जाता है और वर्किंग जो भी डिपार्टमेंट है उस पर स्ट्रेस बढ़ जाता है, ठीक है। तो इसके लिए जो मैनेजर्स होते हैं या फिर बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन के जो हम कहते हैं जो स्वामी वगैरह होते हैं, उनके द्वारा जो है बहुत सारी चीज़ें ऐसी चलाई जाती है जिससे एम्प्लॉयज़ जो है उनका एफर्ट, उनका जो स्ट्रेस है वो कम हो सके। जैसे मेडिटेशन वगैरह कराया जाता है, सेमिनार्स जो है हेल्ड किए जाते हैं, वर्कशॉप्स हेल्ड की जाती है, ताकि वो जो चीज़ है, नई नई चीज़ें उनको सीख सके, समझ सके। इसके अलावा जैसे टाइम ड्यूरेशन थी पहले, जैसे 12 घंटे की टाइम ड्यूरेशन होती थी, उसको जैसे 9 से 5 बजे तक कर देते हैं। अब जैसे 8 घंटे की टाइम ड्यूरेशन कर दिए, कम कर देना, ताकि जो एम्प्लॉयज़ हैं, वर्कर्स हैं, उन पर स्ट्रेस ना बढ़ सके। 12th इज इवेंट मैनेजमेंट। इवेंट मैनेजमेंट, इवेंट किसी भी का भी हो सकता है, जैसे कोई फैमिली इवेंट हो सकता है, कोई ऑर्गेनाइजेशनल इवेंट हो सकता है, या फिर बिजनेस इवेंट हो सकता है। तो उनका मैनेजमेंट करना भी बहुत ज़रूरी होता है। इसके लिए बाकायदा कोर्स भी चलाए जाते हैं, ताकि आप सीख सकें कि इवेंट मैनेजमेंट के लिए आपको किस तरह की टेक्नोलॉजी का यूज़ करना चाहिए, किस किस चीज़ का यूज़ करना चाहिए, ठीक है। 13 इज लर्निंग मैनेजमेंट। लर्निंग मैनेजमेंट बहुत ज़रूरी है। कोई भी जो वर्कर्स हैं, एम्प्लॉयज़ हैं, वो जब कंपनी में आए हैं, बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन में आए हैं, तो उनके पास सारी नॉलेज नहीं होती है, वो धीरे धीरे लर्न करके जो है सीखते जाते हैं। तो लर्निंग मैनेजमेंट बहुत ज़रूरी है, ताकि जो वर्कर्स हैं वो ज़्यादा स्ट्रेस में ना आ सकें और कंटिन्यू लर्न करते हुए अपने वर्क में जो है एफिशिएंसी और इफेक्टिवनेस ला सकें। 14 इज टाइम मैनेजमेंट। टाइम मैनेजमेंट बहुत ज़रूरी है। अगर टाइम मैनेजमेंट नहीं होगा तो कोई भी वर्क टाइम पे नहीं हो पाएगा, इफेक्टिवनेस का जो गुण है वो उसमें नहीं आ पाएगा। तो टाइम मैनेजमेंट बहुत ज़रूरी होता है, ताकि जो भी वर्क है वो टाइम पे हो सके, ठीक है, चाहे वो बिजनेस से रिलेटेड हो या फिर नॉन बिजनेस से रिलेटेड हो। 5th है नॉलेज मैनेजमेंट। नॉलेज मैनेजमेंट होना बहुत ज़रूरी है। किसी भी चीज़ को, जब कोई भी बिजनेस मैन है, अगर वो कोई भी बिजनेस स्टार्ट करता है और अगर उसको उसके बारे में नॉलेज ही नहीं है कि मार्केट में स्टैंड कैसे होगा वो प्रोडक्ट, या फिर मार्केट में इसकी डिमांड है या नहीं है, किस तरह से है, कहाँ पर है, किस एरिया में है, तो इन सब चीज़ों की नॉलेज या प्रोडक्ट को जो मैन्युफैक्चर करने की प्रोसेस है, उन सब की सारी चीज़ों की जो है नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। तो ये सब चीज़ें जो नॉलेज मैनेजमेंट में आती हैं। तो बच्चों, ये जो हमने एरियाज़ पढ़े, इसमें जो फर्स्ट हमारा था फंक्शनल एरियाज ऑफ बिजनेस मैनेजमेंट, वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। उसमें से ही एक जो है लॉन्ग क्वेश्चन आने की पॉसिबिलिटी है। और बाकी अगर ये जो आएंगे भी अगर, तो इनमें से हो सकता है सिर्फ आपसे नेम्स ओनली जो है पूछें। ओके स्टूडेंट्स, तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए थैंक यू, गुड बाय, टेक केयर।